यदि आपकी हड्डियों में कट कट की आवाज़ आ रही है तो इसका सीधा सीधा कारण है आपकी लाइफस्टाइल ख़राब है और आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी हो रही है। यदि आपकी ऐसी अवस्था है तो आप तुरंत 3 उपाय ज़रूर करें। पानी की मात्रा को बढ़ा दें। दूसरा उपाय ये करें, अजवाइन और लौंग के तेल का इस्तेमाल करें अपने जॉइंट्स पे मसाज करने के लिए। साथ ही साथ बोन्स के लिए, हड्डियों के लिए अखरोट और बादाम कमाल का है, इसलिए अखरोट और बादाम का इस्तेमाल आप रोज़ करें।